जो कहना है कि अक्सर मुझे लोग कहते हैं ना कि यार तार पे टाइम नहीं देते बड़े लेकिन देखें टाइम टेबल का आने का फ़ायदा आप देख लें। किसी भी भाई को मसला है गाड़ी की एवरेज का तो ताहिर भाई के पास आए, वो दम करते हैं बड़ा मज़े वाला और हम स्कूल में आ गए। हमारी गाड़ी 5-6 कर रही थी और अब हमारी गाड़ी माशाल्लाह कर रही है 15-16 कर रही है। तो मेहरबानी आपकी, बहुत शुक्रिया। और दूसरा सबसे ज़रूरी बात यह है कि हम जाते रहते हैं वर्कशॉप्स में इधर उधर, तो उनका बिहेवियर और उसके बाद ये कर दें, फिर 1 बाय 1 सारे पार्ट्स मंगवाते हैं, किसी ना किसी में फॉल्ट होगा तो वो निकल जाएगा। लेकिन इधर उस तरह का काम नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। जो फॉल्ट था, जो चीज़ इससे प्रोवाइड चाहिए थी वही हुई है। तो ये गाड़ी का आज का टाइम था और इसका फिल पंप का प्रेशर चेक करें। करो स्विच ऑन करो फैजान भाई, ऑन करें। बेहतरीन प्रेशर है, बंद करके ऑन करो। बेहतरीन प्रेशर है और ये गाड़ी तकरीबन 200 प्लस चल के आई है और इसके स्पार्क प्लग आपको दिखाते हैं कि क्या कंडीशन निकली है। देखें आप, ये लॉन्ग पे चल के आई है और इसके प्लग ब्लैक है, ठीक है। और ये 2004 है, ऑटो है और इसमें जो पेट्रोल डला हुआ है, पेट्रोल भी आपको दिखाते हैं। ये पेट्रोल डला हुआ है और इसकी स्मेल है कोई पेट्रोल की? नहीं, स्मेल नहीं। ठीक है। और आपका कहना है कि सबसे अच्छे पंप से डलवाया है, ठीक है। तो ये सब गनी पेट्रोलियम से, जो हमारे पाकिस्तान का सबसे, आपको ले लूँ वीडियो में? जी चले चले, आप बताएं ये कहाँ से डलवाए? ये जी खारिया में गनी पेट्रोल पंप है, जो पाकिस्तान का कहते हैं मोस्ट पॉपुलर और सबसे बड़ा पंप है। ये वहाँ से डलवाया हमने, ठीक है। तो आपको लॉन्ग पे इसने क्या एवरेज दी है? लॉन्ग पे अभी हमें इसने 70-80 की स्पीड से 11 किलोमीटर एवरेज। और प्लग ब्लैक निकले हैं? प्लग ब्लैक निकले हैं, ठीक है। और बाकी आपके सामने है। अब आप ये देखें ना कि जब ये पेट्रोल की कंडीशन होगी तो हमारी गाड़ियाँ क्या एवरेज बेसिकली गुजरावाला से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और हम मोस्टली जब इस्लामाबाद की तरफ, मरी की तरफ निकले तो हम प्रेफर करते हैं कि जी गनी से पेट्रोल डलवाएंगे। और आज उसका आपने नतीजा आज अब वो भी आपके कहने पे हमने कहा कि नहीं वो उसमें तो ये मसला नहीं हो सकता। हालांकि ये मेरे लड़के ने ही कहा पेट्रोल ठीक नहीं है, यानी कि आप ये देख लें कि फिर जब निकाला तो आपके सामने, हाँ जी, तो उसने कहा यार इसका पेट्रोल ठीक नहीं है। और आपके सामने ना ये कोई स्मेल लग रही है पेट्रोल की, ना कुछ। तो बड़ी माइनर सी स्मेल है, लेकिन बड़ी माइनर सी है। और जितना मैंने मतलब इसको स्मेल करने के लिए किया है, तो मुझे तो पता चलना चाहिए था। लेकिन चलें, अल्लाह ताला उनको हिदायत दे सर, अल्लाह ताला उनके लिए आसानी करे। तो दोस्तों अब देखते हैं कि इसने लॉन्ग पे 11 की एवरेज दी और प्लग ब्लैक की है। देखते हैं कि इंशाल्लाह इसमें एवरेज कहाँ तक बेहतरी आती है। लेकिन पेट्रोल अगर यही हाल रहा तो हमारे इंजन जो है ना, जहाँ 3 साल चलने वहाँ चलना ही साल है। तो अल्लाह ताला उनको हिदायत दे पेट्रोल पंपों वालों। दोस्तों ये सिविक 2005 का जो फ्यूल एवरेज का मसला था, इसके हेड का मसला था। इस गाड़ी में मिस फायर का मसला था। तो अब इसका हेड खोला है और इसके ये वाल लीक है, तो अब इसके हेड के वाल बनवाते हैं। और क्योंकि जब तक हेड का काम नहीं होगा ये गाड़ी कभी एवरेज नहीं देगी, तो ये हेड खोल लिया हमने और इसका हेड हम बेचते हैं तैयार करने के लिए, और तैयार के बाद की फिर आपको वीडियो दिखाते हैं। दोस्तों ये हेड आ गया है, तैयार हो गया, आ गया है। तो ये गाड़ी मिस फायर नहीं छोड़ रही थी, जिसकी वजह से ये गाड़ी फ्यूल एवरेज नहीं उठा रही थी। तो अब इसको करते हैं फिटिंग और फिर देखते हैं। फ्रेंड, मैं हूँ TM ऑटोज से मोहम्मद ताहिर। अभी रात क्या टाइम हो रहा है इस टाइम? टाइम देखें जी, टाइम हो गया मेरे ख्याल कोई 11 का करीब तो हो गया होगा। हाँ जी, पौने 11। कितने बजे आए थे सुबह? सुबह हम आए थे जी 10 बजे। 10 बजे। तो आपकी गाड़ी में फॉल्ट क्या निकला था? फॉल्ट तो असल में पहले तो आपने सारा चेक किया, चेक करते करते एंड पे आए कि वो उसका जो सेकंड प्लग था, पिस्टन जो है वो काम नहीं कर रहा था। उसके लिए फिर हमें पूरा हेड खोलना पड़ा। ठीक है। हेड खोलने के बाद फिर ज़ाहिर है खरादिए के पास रिपेयरिंग के लिए गया, वहाँ से फिर आए हैं। उसके बाद फिर आप लगे रहे हैं। अब जाके जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह सारा क्लियर हो गया, मिस फायर भी ख़त्म हो गया और अल्हम्दुलिल्लाह तो गाड़ी स्टेबल भी हो गई है। मतलब इंजेक्टर और फ्यूल और RPM सारा अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी इंशाल्लाह सर देखें, आप आए हैं, आपने हमारा सेटअप देखा है। जी। अक्सर लोगों को जो कहना है कि अक्सर मुझे लोग कहते हैं ना कि यार तार पे टाइम नहीं देते बड़े लेकिन देखें टाइम टेबल का आने का फ़ायदा आप देख लें। किसी भी भाई को मसला है गाड़ी की एवरेज का तो ताहिर भाई के पास आए, वो दम करते हैं बड़ा मज़े वाला और हम स्कूल में आ गए। हमारी गाड़ी 5-6 कर रही थी और अब हमारी गाड़ी माशाल्लाह कर रही है 15-16 कर रही है। तो मेहरबानी आपकी, बहुत शुक्रिया। और दूसरा सबसे ज़रूरी बात यह है कि हम जाते रहते हैं वर्कशॉप्स में इधर उधर, तो उनका बिहेवियर और उसके बाद ये कर दें, फिर 1 बाय 1 सारे पार्ट्स मंगवाते हैं, किसी ना किसी में फॉल्ट होगा तो वो निकल जाएगा। लेकिन इधर उस तरह का काम नहीं हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। जो फॉल्ट था, जो चीज़ इससे प्रोवाइड चाहिए थी वही हुई है।
तो यानी कि हम एक्स्ट्रा कोई काम नहीं करते, एक्स्ट्रा कोई काम नहीं किया और जिस गाड़ी में काम हो वो करते हैं, मतलब हाँ जी से कहते हैं कि बस चलाओ। तो सर आपका आने का बहुत शुक्रिया, आप आए। तो मेरा Thank जैसे you, sir. हर बंदे को मैं कहता हूँ कि काम अपना ईमानदारी से करें, अल्लाह ताला आसानी दे। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। तो हमारे यहाँ जैसे कि आपने बताया था कि वहाँ के मामला, हाँ जी। लेकिन यहाँ अल्लाह का शुक्र है कि हमारी कोशिश ये होती है कि हर भाई दोस्त को आसानी दें। तो दोस्तों ये आए थे अल्लाह के हुक्म से इनकी गाड़ी कंप्लीट हो गई है, गुजरांवाला से ये आए थे, अल्लाह के हुक्म से कंप्लीट हुई है। बस मैं अक्सर मैकेनिक को कहता हूँ कि काम अपना ईमानदारी से करें, अल्लाह ताला आसानी देगा। ये 2005 है आपकी, 5 मॉडल और ये है, और माशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से अभी ये कंप्लीट होके जा रही है ये गाड़ी। आज का इसका टाइम था। तो बस अक्सर मैकेनिक मेरी बातों का बुरा मानते हैं, तो उनसे बस यही है कि काम में अपनी ईमानदारी इख्तियार करें, अल्लाह ताला आपको आसानी देगा। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।